नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल टेक्नीशियन सपोर्ट 0.7 में आप सबों का स्वागत है। आप देख सकते हो दोस्तों, मेरे पास एक डायनाटेक का 4000 वाट का एक एम्प आया बनने के। तो इसमें प्रॉब्लम है कि एक जोन में बिल्कुल साउंड नहीं आ रहा था, ये चैनल 2 में। तो मैंने ओपन कर रखा है और इसमें मैं जब देखा तो यहाँ पे 1 उसकी रेजिस्टेंस लगी हुई है। रेजिस्टेंस शॉर्ट मिला मुझे, ख़राब था। तो रेजिस्टेंस का कोई वैल्यू शो नहीं कर रहा था, तो मैंने इसको चेंज किया और 5532 की IC थी जो शॉर्ट मिली, सो मैंने उसको भी चेंज किया। आप देख सकते हो यहाँ पे। और ये हम पहले भी मैं रिपेयर कर चुका हूँ, इसका वीडियो भी मेरे चैनल पे पहले से डाला हुआ है। तो ये रेजिस्टेंस जो आप देख रहे हो ये ओपन था, सो मैंने इसको अभी ज्वाइंट कर दिया। अब मैं इसको लगा के चेक करूँगा मेरा एम्प प्रॉपर वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो दोस्तों बनेगा और वीडियो में। तो मैंने इसको सेट कर रखा है। ये जो मॉड्यूल में खोला था इसका चैनल ये लगा लिया और मैं ये ऑडियो कोड लगा रखा है। तो और मैं इसका पावर ऑन कर लेता हूँ। अब देख सकते हो ये ऑन हो गया। और अब मैं इस वॉल्यूम को थोड़ा बढ़ाता हूँ, देख सकते हो। दोस्तों ये चैनल मेरा प्रॉपर वर्क कर रहा है। तो दोस्तों ये क्लास H का एम्पलीफायर है, डायनाटेक 4000 वाट। आप देख सकते हो इसका थोड़ा कनेक्शन थोड़ा अलग है। ये ट्रांसफार्मर से डायरेक्ट इसका चैनल में आप देख सकते हो। आप 2 ब्रिज लगा रखे हैं यहाँ पे, एक माइनस और एक प्लस वोल्ट के लिए। तो यहाँ पे आता है और हाई रेल लो रेल की जो वोल्ट है आप देख सकते हो यहाँ ट्रांसफार्मर के जरिए इसमें ऐड हो रहा है। और यहाँ से इस वायर के जरिए आउट होके आप देख सकते हो यहाँ पे जो कैपेसिटर लगी हुई है नीचे में, फिल्टर कैपेसिटर, वहाँ पे जाके फिल्टर हो रहा है। और इसमें भी सेम फंडा आप देख सकते हो। और ये आपका IO बोर्ड है जो कि आप देख सकते हो। यहाँ से आपका मेन जो लाइन है वो यहाँ पे इन हुआ है NTC के द्वारा। आपका आप देख सकते हो NTC लगी हुई है ताकि आपका किसी तरह का अगर वोल्टेज कम ज़्यादा भी हो तो आपका वोल्टेज सही से ट्रांसफार्मर में इन होगा, तो आपका प्रॉब्लम कम क्रिएट करेगा। काफ़ी पॉपुलर एम्पलीफायर है, आप देख सकते हो। मैंने इसको बना के कंप्लीट कर दिया। तो दोस्तों इसी तरह का वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल टेक्नीशियन सपोर्ट 0.7 को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें